कई लोग मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज नहीं होती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्पेस में साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में रहती है, जिन्हें रेडियो वेव के जरिए सुना जा सकता है। मैं आपको सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट की आवाज सुनाता हूँ। नंबर 1 सन। नंबर 2 वेनस। नंबर 3 मरकरी। नंबर 4 पृथ्वी। नंबर 5 मार्स। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें।